अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, कैसे हैं आप सब। और मैं प्यारे से लाहौर में आपको इंजॉय करवाने के लिए निकली बाहर। और बारिश जब मैंने देखी तो मेरा दिल किया कि मैं आपके साथ व्लॉग शेयर करूं। और काफ़ी दिनों से व्लॉग शेयर नहीं कर पाई, माज़रत चाहती हूं क्योंकि मैं कुछ मसरूफ़ थी। और आपको पता है कि सर्दियों का मौसम है और बहुत ठंड है। कल रात से बारिश हो रही है लाहौर में, तो मैं थोड़ा काम के लिए निकली। तो मैंने कहा साथ साथ मैं अपना व्लॉग भी ऐड करती जाऊं और आपको लाहौर दिखाती जाऊं। और हम तो खूब इंजॉय कर रहे हैं लाहौर की बारिश को। अल्लाह ताला सबके लिए रहमत की बारिश करे और खैरियत आफियत से सबको रखे। और ख़ास तौर पे ड्राइव, आपको पता है कि बारिश में ज़रा एहतियात से करनी चाहिए। लोग जो हैं वो बहुत स्पीड से ड्राइव कर रहे होते हैं, उन्हें समझ नहीं आती है कि अपनी जान से बढ़ के तो कुछ भी नहीं है। इसलिए रोड पर जो है वो ख़ास तौर पे एहतियात करनी चाहिए। बारिश के दिनों में आप ड्राइव स्लोली करें। अब ये देखें, ये गाड़ी बहुत फास्ट होकर गुजरी है पास से, जो कि गलत है। चलें, बहरहाल क्या कह सकते हैं, हम तो स्लो ही जा रहे हैं और ट्राई कर रहे हैं। और मैंने सोचा कि मैं लाहौर से आपको दिखाती जाऊं। ये मैं जी अब ब्रिज से नीचे उतरी हूँ और मैं जेल रोड के ब्रिज पे थी। और यहाँ पे चेक पोस्ट आ गई है। आपको पता है चेक पोस्ट पे ज़रा स्लो सुकून से जाना पड़ता है। और जी मैं घर आ गई हूँ और मैंने कहा ज़रा मैं आपके साथ शेयर करूँ लाहौर की प्यारी प्यारी ठंडी ठंडी बारिश। और सुबह से रिम झिम स्टार्ट है, हल्की हल्की बारिश हो रही है, लेकिन ठंड इसने बहुत ज़्यादा कर दी हुई है। और आज बच्चों का छुट्टियों के बाद फर्स्ट डे था और देखें अब पता चल रहा है कि बच्चों को दोबारा छुट्टियां पड़ रही हैं। तो ठंड तो बहुत ज़्यादा है, इस वजह से बारिश का मौसम था। मैंने सोचा मैं रोस्ट बना लूं और मैं मज़े का रोस्ट तैयार कर रही हूं और आपके साथ शेयर कर रही हूं। और मैं रायता तैयार कर रही हूं साथ साथ। और आपको पता है ठंडा मौसम है, मज़ा आता है। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करना मत भूलें अगर आप मेरे साथ